नमस्कार दोस्तों। कमर दर्द, यदि आपको छींकने खांसने के कारण या हिलने डुलने के कारण से कमर में दर्द होता हो तो यह ट्रीटमेंट आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। कमर दर्द स्लिप डिस्क के कारण से हो या और किसी कारण से हो तो यह ट्रीटमेंट आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। यह ट्रीटमेंट उन सारे लोगों को दिया जा सकता है जिनको छींकने खांसने के कारण या हिलने डुलने के कारण गर्दन में दर्द हो या किसी और ज्वाइंट में दर्द हो या यूट्रस में दर्द हो। ये उन सारे दर्दों को कम करता है। तो आइए हम सीखते हैं यह ट्रीटमेंट। इसके लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा पाउडर ले लेंगे और इसको गर्दन के उल्टे साइड में और सीधे साइड दोनों जगह लगाएंगे। इस तरीके से गर्दन के उल्टे साइड में और सीधे साइड दोनों जगह लगाएंगे। पहले उल्टे साइड में एक अंगूठा नीचे रखेंगे, एक अंगूठा ऊपर रखेंगे और इसको इस तरीके से लाएंगे। इसको 1 काउंट करेंगे, इसको 2 काउंट करेंगे, इसको 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। पहले लेफ्ट साइड में करना है, उसके तुरंत बाद राइट साइड में करना है। राइट साइड मुड़ जाओ। सेम वापस से देखिए, अब राइट साइड में कर रहे हैं हम लोग। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। अब आपको 1 मिनट का ब्रेक लेना है। 1 मिनट के गैप के बाद में जो स्केपुला होते हैं, मतलब यहाँ से ऊपर उठी हुई हड्डी दिखेगी, यहाँ पर आपको दोनों आपकी हथेली के ये वाले हिस्सों को रखना है और इनको बाहर की तरफ निकालना है 6 बार। देखिए आप कैसे निकालना है। 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर थोड़ा नीचे 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर थोड़ा नीचे 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर वापस ऊपर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर थोड़ा नीचे 1, 2, 3, 4, 5, 6। फिर आपको 1 मिनट का गैप करना है और इस ट्रीटमेंट को दोबारा करना है। 1 मिनट का गैप हो जाए उसके बाद में फिर डबल से देख लीजिए एक बार वैसे कैसे करना है। इन दोनों का सहारा लेना है और बाहर की तरफ निकालना। 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर थोड़ा नीचे ले लेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर थोड़ा नीचे ले लेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर वापस ऊपर उसी जगह पे 2, 3, 4, 5, 6, फिर से थोड़ी सी नीचे 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर से थोड़ी सी नीचे 1, 2, 3, 4, 5, 6। यह ट्रीटमेंट उन सब लोगों को फ़ायदा पहुंचाएगा जिनको हिलने डुलने या छींकने खांसने में दर्द है। इसको आप दिन में 1 बार लें और 8 से 10 दिन तक ले सकते हैं। धन्यवाद। Thanks for watching this video.